वो पहुंच है, ये फकीर का वो पहुंच है कि जितने मांगने वाले आए हैं हम अपने पास से नहीं उर्स में बुलाया, अर्श से मांग कर उर्स में दे देंगे कि ले ले बाबा, जो अर्श से हमको भीख मिला है वो तुम लोग बांट कर ले लो, तुम लोग बांट कर ले लो। इसलिए कि अर्श का तस्वीर उर्स में पढ़ा रहे हैं। व सुभान अल्लाह रब्बिल आलमीन व सुभान अल्लाह रब्बिल आलमीन व सुभान आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। जब किसी बुजुर्गों का उर्स में पहुंचो तो ये तस्वीर जरूर पढ़ लेना। जो अर्श का तस्वीर है सिवाय उर्स के कहीं नहीं पढ़ाया जाता, वो अर्श का तस्वीर उर्स ही में पढ़ाया जाता है। अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फर्श में पढ़ाते थे। जमीन आपका घर आपके जमीन पर, गौर से सुनिएगा, हर साधारण जगह को अल्लाह ने जमीन कहा है। आपका मकान आपके जमीन पर है, आपके जगह पर है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुजरा शरीफ साधारण जमीन साधारण जगह जगह पर नहीं था। जिस जमीन पर मोहम्मद का हुजरा शरीफ था और जिस जमीन से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान बयान करते थे और अर्श का तस्बीह पढ़ाते थे, अल्लाह ने उस जमीन को फर्श कह दिया है। वल अरद फरशनाहा वल अरद फरशनाहा, और जमीन को फर्श बनाया हमने ईमान वालों, रहमतल लिल आलमीन के जमीन को फर्श बनाया हमने। आपके मकाम को अल्लाह ने फर्श बनाया, अल्लाह ने अपने मकाम को अर्श बनाया, अल्लाह ने अपने मकाम को अर्श बनाया और मोहम्मद के मकाम को फर्श बनाया और औलिया कराम के मकाम को उर्स बनाया। इसलिए पढ़ते हैं, इसलिए कहा जाता हर उर्स में हम पढ़ते हैं। और कीजिएगा, अर्श से है फर्श तक, अर्श से है फर्श तक, उर्स मेरे पीर का, अर्श से है फर्श तक, अर्श से है फर्श तक, उर्स मेरे पीर का, उर्स वाले हो तुम पे लाखों सलाम, उर्स वाले हो तुम पे लाखों सलाम, उर्स वाले हो तुम पे लाखों सलाम। उर्स का शान क्या है? हम तबला लेकर नहीं बैठे हुए हैं जो अर्श का शान उर्स में दिखलाते। अगर तबला लेकर बैठे रहते तो अर्श के शान उर्स में नहीं दिखला पाते। अगर हारमोनियम लेकर बैठे रहते तो अर्श के शान उर्स में हम नहीं दिखला पाते। अजी तबला किस चीज का बनता? वो तो कोई चीज है जिसको ठोका जाता। ढोल किस चीज का बनता? किसी जानवर का चमड़ा को लेकर ढोल बनाया जाता। देखा जी ढोल आप लोग, जानवर का चमड़ा का ढोल बनता और वो चमड़े में जब पीटते हैं तो आवाज निकलता है। ढोल लेकर कौन ढोल लेकर बैठे? किसी जानवर का चमड़ा में पीटने वाला ढोल लेकर हम नहीं बैठे हुए हैं। हम माँ के शिकम से हम खुद ही कुरान बोलने वाला ढोल बनकर दुनिया में पैदा हुए।
हम माँ के शिकम से कुरान बोलने वाला, हम खुद ही ढोल बनकर पैदा हुए हैं कि हमारे आवाज़ में ढोल की आवाज़ नहीं, हमारे आवाज़ में, हमारा ढोल के आवाज़ में कुरान ही का आवाज़ और अर्श का तस्बीह पढ़ने का आवाज़ निकल रहा है। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ख्वाजा मोइनुद्दीन का उर्स में बजाने वाला ढोल भी बजा रहा है। आज ख्वाजा मोइनुद्दीन का उर्स में बजाने वाला तबला भी बजा रहा है। आज ख्वाजा मोइनुद्दीन का उर्स में बजाने वाला हारमोनियम भी बजा रहे हैं। आज ख्वाजा मोइनुद्दीन का उर्स में गाने वाला कव्वाली भी गा रहा है और कहता है कि ये चिश्तिया है। ढोल बजाना चिश्तिया है, तबला बजाना चिश्तिया है। उसको मालूम नहीं है कि चिश्तिया का माने क्या होता। चिस्त माने फारसी लफ्ज है। चिस्त फारसी लफ्ज है। चिस्त माने आवाज निकलना, चिस्त माने आवाज निकलना। ख्वाजा मोइनुद्दीन ढोल पीट कर आवाज नहीं निकालते थे, ख्वाजा मोइनुद्दीन तबला बजाकर आवाज नहीं निकालते थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन को अल्लाह ने कहा लक़द खलक़नल इंसाना, अलबत्ता तहक़ीक़ पैदा किया हमने उस इंसान को मिन सलालतिन मिन तीन, बजने वाली मिट्टी से। वो खुद ही बजने वाला मिट्टी से बने हैं। ढोल बजाकर क्या बजेंगे, ढोल को बजाकर क्या बजाएंगे, खुद ही बजने वाले मिट्टी से बने हैं। जब ख्वाजा मोइनुद्दीन खुद ही बजते थे, ढोल की आवाज बजता था, हारमोनियम की आवाज नहीं बजता था। ख्वाजा मोइनुद्दीन जब बजते थे तो कुरान की आवाज बजता था। दुनिया कहता है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है और चिश्ती में ढोल बजा लो, तबला बजा लो, हारमोनियम बजा लो और कव्वाली पढ़ लो। कव्वाली पढ़ लो, ये तो लोगों पर लोग पढ़ते हैं, ये तो कोई लोग पढ़ते हैं जाकर। ख्वाजा के उर्स में कोई लोग पढ़ते हैं कव्वाली, लेकिन ख्वाजा अपने ज़माने में, ख्वाजा अपने वक्त में, अपने उर्स में कव्वाली नहीं पढ़ते थे, बल्कि कौल इलाही पढ़ते थे। कौल इलाही पढ़ते थे और कौल इलाही पढ़ने के लिए ख्वाजा मोइनुद्दीन दुनिया में पैदा ही हुए थे। अल्लाह ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमानो अल्लमल कुरान अर्रहमानो अल्लमल कुरान। रहमान इल्म देता है कुरान का ईमान वालों, अल्लाह इल्म दिया है कुरान का। अल्लाह ने हमको इल्म दिया, लेकिन कव्वाली का इल्म नहीं दिया, कुरान का इल्म दिया है। अर्रहमान अल्लमल कुरान, अर्रहमान अल्लमल कुरान। रहमान इल्म दिया है कुरान का ईमान वालों, अल्लाह ने इल्म दिया है कुरान का। और खलकल इंसान, खलकल इंसान, पैदा किया इंसान को ईमान वालों, पैदा किया इंसान को इल्म देकर ही पैदा कर दिया है। जिनको पढ़ने का कोई ज़रूरत ही नहीं है, जिनको पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं है। और अल्लमाहुल बयान, अल्लमाहुल बयान, इल्म दिया है उसको बयान का ईमान वालों, इल्म दिया है उसको बयान का। सूरह मरियम को लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम माँ का
में थे, माँ के शिकम से जब माँ के गोद में आए, दुनिया वालों ने घेर लिया मरियम को, हजरत मरियम को घेर लिया। कौन है ये बच्चा, कौन है ये बेटा, कौन है जिसका बाप नहीं है, ये बच्चा बेटा कौन है। माँ मरियम कहते कि हम रोजा से, हमसे मत पूछो। तो कहता कि किससे पूछे, तो माँ मरियम कहते कि वो बेटा ही से पूछ लो। बोलो वो जवाब देगा, बोले बिल्कुल। अगर मकतब में पढ़ा रहेगा तो माँ के गोद से कोई जवाब नहीं दे पाएगा, अगर मदरसे में पढ़ा होगा तो माँ के गोद में कोई जवाब नहीं देगा, अगर अल्लाह के अर्श में पढ़ा हो तो माँ के शिकम से भी जवाब दे देगा। पिराने पीर दस्तगीर कहते हैं, उनके जमाने में एक आदमी उनके दरवाजे में पहुंचा। पिराने पीर दस्तगीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, आपका शान दुनिया में मशहूर है। गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर एक आलम के फखर, गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर एक आलम के फखर, और जुनैदो सिबली के मानिंद के तने चल बसे। आपका जमाने में आपका शान लाजवाब शान, लाजवाब शान। आपके दरवाजा में आपसे मिलने के लिए एक आदमी किसी ने पहुंचा और आकर कहता है कि हुजूर अस्सलाम वालेकुम, कहता कि हुजूर अस्सलाम वालेकुम। तो गौसुल आजम कहते हैं वालेकुम अस्सलाम। थोड़ी देर के बाद फिर कहते हैं वालेकुम अस्सलाम, यानी 2 बार जवाब दे दी। तो वो शख्स कहता है कि हुजूर हमने तो 1 मरतबा सलाम किया और आप 2 मरतबा जवाब क्यों दिया। तो गौसुल आजम मुस्कुराने लगे और मुस्कुरा कर कहते हैं कि तुमने तो आज आया और हमको सलाम किया, तो हमने तो ये बज़ाहिर सुना, लेकिन तुम एक दिन और आए थे हमारे घर में। हम उस वक्त अपने माँ के शिकम में थे, उस वक्त हम अपने माँ के शिकम में थे और तू आकर हमारे घर वालों को सलाम किया था और हम अपने माँ के शिकम से हम सलाम सुन रहे थे और दिल तड़प रहा था कि तुम्हारा सलाम का जवाब दे दे, लेकिन हम माँ के शिकम में थे, शरीयत का पाबंदी था, इसलिए माँ के शिकम से हमने जवाब नहीं दिया। वो जवाब तुम्हारे लिए हम बाकी रख दिया था। जो अल्लाह के अर्श में जब पढ़े हैं वो माँ के गोद में किया, माँ के शिकम से भी वो जवाब दे सकते हैं। तो माँ मरियम से पूछते हैं कि ये लड़का कौन है, ये बेटा कौन है। बोलो उसी से पूछ लो। बोले जवाब दे देगा, वो तो अभी दूध पीने का ताकत नहीं, वो तो माँ के गोद में है। तो माँ मरियम कहती है कि अगर मकतब में पढ़ा हो मेरा बेटा तो वो जवाब नहीं दे पाएगा, अगर मेरा बेटा अगर मदरसा में पढ़ा हो तो वह माँ के गोद से जवाब नहीं दे पाएगा, लेकिन अगर मेरा बेटा अर्श में पढ़ा हो तो वह माँ के शिकम से भी वह जवाब दे सकता। कैसे है, कैसे? कालू या मरियम, आकर पूछ रहा है, कालू या मरियम, कहा उन्होंने के आए मरियम, कहा उन्होंने के आए मरियम, और लक़द जिअत शयअन फरिया, लक़द जिअत शयअन फरिया, अलबत्ता तहक़ीक़ लाई तू एक चीज़ अजब, अलबत्ता तहक़ीक़ लाई है तू एक चीज़ अजब। और या उख़्त हारून, या उख़्त हारून, आए बहन हारून की, आए बहन हारून की। और माँ कान अबू की मारा सोयो, माँ कान अबू की मारा सोयो, कि नहीं था बाप
कि नहीं था बाप तेरा आदमी बुरा और वमा कानत उम्मुक बगिया वमा कानत उम्मुक बगिया और नहीं थे माँ तेरे बदकार मरियम और नहीं थी माँ तेरी बदकार। मरियम आपका बाप तो बदकार नहीं थे, बुरा आदमी नहीं थे, आपका माँ भी बुरा नहीं थे, बदकार नहीं थे। और ये बच्चा कैसे आया, कहाँ से आया? तो माँ मरियम क्या कहती है कैसे? उसके बाद आसारत बस इशारत की, माँ मरियम ने ईसा अलैहिस्सलाम का तरफ इशारा की, बेटे का तरफ इशारा की, आसारत बस इशारत की और इलैहि तरफ उसके और कालू कहा उन्होंने और कैफा नुकल्लिम क्यों कर कलाम करेंगे हम और मन कान फिल महद सबिया, मन कान फिल महद सबिया, उस शख्स से जो अपने माँ के गोद में बच्चा है। और काला इंडिया ये कहना था, मदरसा का पढ़े नहीं थे, ईसा अलैहिस्सलाम मकतब का पढ़े नहीं थे, ये कहना ही था कि माँ के गोद से ईसा लगे कहने काला इन्नी अब्दुल्ला, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और आदान अल किताबा, अल्लाह ने मुझको किताब दे दिया है और वजालनी नबी, अल्लाह ने मुझको नबी भी बना दिया है और वजालनी मुबारकन, अल्लाह ने मुझको पूरा बरकत दे दिया। अर्श का पढ़े हुए थे ईसा अलैहिस्सलाम, जो माँ के गोद से नबूवत का दावा कर रहे हैं। न जाने ये उलमाए दिन किस मकतब में पढ़े हैं, जो हमारे ताजदार मदीना रहमतल लिल आलमीन, अल्लाह का नूर नबी, सबसे बड़ा नबी, सबसे अल्लाह का प्यारा नबी, उनके बारे में लिख दिया, कह दिया कि वो 40 साल के बाद नबूवत मिला उनको। तुम 60 साल में पाए हो इसलिए 40 साल नजर में आ रहा है। 60 साल तक मदरसा में पढ़ते पढ़ते तुम्हारा हालत बिल्कुल पतला हो गया, इसलिए तुम उनका नबूवत 40 साल के बाद देख रहा है। ईसा अलैहिस्सलाम माँ के गोद से नबूवत का दावा कर रहे हैं और मोहम्मद को 40 साल के बाद नबूवत का तुम इजहार कर रहे हो। ये नहीं मालूम है कि आदम अलैहिस्सलाम जो नबूवत लेकर आए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो नबूवत लेकर आए, मूसा अलैहिस्सलाम जिस नबूवत को लेकर आए, नूह अलैहिस्सलाम जिस नबूवत को लेकर आए, मूसा अलैहिस्सलाम जो नबूवत को लेकर आए, हारून अलैहिस्सलाम जो नबूवत को लेकर आए, ईसा अलैहिस्सलाम जो नबूवत को लेकर आए, वो तमाम नबूवत जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही नबूवत लेकर आए। नबूवत बांटने वाले आप ही हैं। ये नहीं पढ़ाई पढ़ा, वो तो तरीकत का पढ़ाई है, पढ़ेगा कहाँ से? वो कहाँ से पढ़ेगा? कहते को उनको 40 साल नबूवत नहीं मिला। अरे वो तो नबूवत बांटने वाले थे, और जिसका नबूवत वो खुद जब आ गए तो नबूवत अब खत्म हो गया। और कोई नबी आया? अब तो कोई नबी नहीं आया। बांटने वाला, नबूवत बांटने वाला वो खुद आ गए। कौन बांटेगा और कौन आएगा? जिनका नबूवत वो खुद आ गए, नहीं आए थे तो रहे हैं। 1,24,000 नबी पैगंबर आते गए, जिनका नबूवत वो खुद आ गए। बांटते बांटते अब कहते हैं चलो हम खुद चलते हैं। अब आने वाला कौन है? कौन आएगा? मोहम्मद का शान सबसे आला व औला हमारा नबी, सबसे आला व औला हमारा नबी, सबसे आला व औला हमारा नबी। सबसे आला वौला हमारा नबी। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। दलील दे दे, कुरान का दलील दे दे। तमाम नबी नबूवत लेकर आए, सबको नबूवत देने वाले अल्लाह का नबी है, मोहम्मद नबी है। सबको नबूवत देने वाले मोहम्मद हैं। कुरान का दलील दे रहे हैं, यूं ही बात नहीं करते हैं। हदियाड़ा का पीर साहब ढोल लेकर नहीं बैठे हैं,
हथियाला का पीर साहब तबला लेकर नहीं बैठे हैं, अब हथियाला का पीर साहब वो हारमोनियम लेकर नहीं बैठे हैं, वो सीने में भी कुरान लेकर बैठे हैं और वो मिंबर पर भी कुरान लेकर बैठे हैं। किसी को समझना हो तो आकर समझ लो, मेरा पीछे से बात मत बनाओ। कितना पढ़ाई कितना इल्म है, सब किताब को गठरी बांध कर लेकर आओ। हम कुरान लेकर बैठे हुए हैं, ढोल लेकर नहीं बैठे हुए हैं। दरूद शरीफ पढ़िए, एक बार दरूद शरीफ पढ़िए। मरहबा मरहबा या रसूल अल्लाह, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। पढ़ाई में कमजोरी की वजह से आदमी भूल भाल बोल जाता है।